तो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक में। मैं हूं आपका अपना राजभर। आज आपके सामने लाया हूं R3 यामा की, और इसके अंदर जो मॉडिफिकेशन है वो आपको दिखाऊं। पहले देख सकते हैं फुल सिस्टम लगा दिए गए। जो इसका हेडर था वो पूरा चेंज कर दिया गया, देख सकते हैं। ये इसका हेडर था जो निकालने के बाद इसके अंदर फुल सिस्टम हेडर लगा दिए गए, और साथ में इसमें रेप्लिका का लगा दिया गया इसके अंदर SC का डबल बैरल। साउंड सुनाते हैं इसकी किस तरीके से आते हैं, देखिए। काफ़ी अल्टीमेट साउंड है इसकी। वैसे तो बहुत सारी वैरायटीज़ है, बट क्या है, ये वाला फाइनल करते हैं सर, तो इसकी फुल साउंड सुनाएंगे बाद में। फिलहाल से पैक करते हैं, दिखाते हैं आपको।